ये लोग क्या लेके गए मेरे को। अच्छा टैक्स वालों ने तेरा हाँ तेरे को करनी पड़ेगी। तू टेंशन में तो आ जा कभी भी, हम लोग का भी रहता है वो, मालूम है मुझे। शिया गलत होते फ्यूचर अब ऑप्शंस क्या वरती रहता हे है वाढवले ना। वो भी जाता है कॉलेज, उसका भी सुबह सुबह ही है। हेलो वो अवेलेबल टू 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 अबे तक सुबह का कॉलेज है ना, 2:30 तक। 2-3 बजे तक तो आराम से फ्री हो जाएगा, खाना वाना खा के वो भी। मैं उसके बाद मैं सब फ्री। मैं जाता था साला, मैं तो निकल जाता था कॉलेज से 1-2 घंटा बाहर तू पहले। तो बोल ही मत, ये तो 1 बजे उठता है कौन? ये मैं पार्थ। मेरी बात कर रहा है? अरे मैं हाँ तो अभी छुट्टी चल रही है रे, इसलिए। कॉलेज हाँ जब था तब छुट्टी में छूटता था 1 बजे मैं। उठता है। हाँ तो क्या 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 करेगा तू जल्दी उठ के? जा सुबह किधर तो, तेरे अब को मैं इसलिए रात ऑफलाइन कॉलेज घूम रहा हूँ चाहिए भाई, हाँ? रात को 5 बजे तेरे में को बाहर। हाँ। ऑफलाइन कॉलेज चाहिए तेरे को इसलिए। हाँ तो ऑफलाइन चाहिए, इसलिए तो बोल रहा हूँ। एक बार कॉलेज लग गया, कॉलेज चालू हो गया तो भाई फिर शेड्यूल भी हो तो जाएगा CS भाई। है ना, CS AI कर रहा है ना। हाँ चल, मैं तो भी तुम लोग AI के का ही कॉलेज सोच के रहा लिए हूँ। कुछ एग्जाम रहता है ना रे? इजी रहता है क्या? well, हार्डबल में बहुत सीन दिल हो गए, आ जाता हूँ अभी। तो कितना आता परसेंटाइल सीटी में? पढ़ाई की थी क्या तुमने? अबे तूने भाई खुद के लिए खुद का यूएस है सीटी 60 निकाल और रखा था 90 क्या? में ड्रॉ खाया है अपन। मेरे को हराना चाहिए था। वो भी कैम्प किया। क्या करता वो? मैं किधर खेल रहा हूँ मैं खेल रहा था सीरियस लास्ट Marked a लास्ट में। vehicle. Marked a अबे पिंकी location. मैसेज कर रहा है, ये पिघलन है। 9 तक फ्री हूँ, जगह है सब कुछ। गाड़ी गाड़ी ये बहुत लेट है, ले ले गाड़ी ले अपनी गाड़ी ले ले पड़ गई, गाड़ी ले। अपनी गाड़ी। वो भागेंगे, वो नहीं रुकने वाले, वो नहीं रुकने वाला। वहाँ की पूरा टीम किधर से ये कुत्ता मार मार, वाले बहुत लेट निकल है। गया, वो निकल लेना गया जिनेक। सर। आगे अरे जा, गाड़ी अपनी फटी है ना। लेफ्ट से ये लेना। गाड़ी लाते, ये गाड़ी देख अरे के। उधर से है वो लोग, उधर से है वो लोग, एक ही गाड़ी निकले। में से आए वो लोग। एक ही गाड़ी में थे। अरे मैं बहुत लेट किया, मालूम नहीं 4-5 गोली लगा उधर। वो फटे नहीं थे। वो भी ओपन था, लोकेशन मार्क। उन लोगों ने बंद ही नहीं किया था। छपरा भी लगाया था मेरा एमसीशन छपरा था बंद बे। ही नहीं किया था उन लोगों ने। मैं बोला ना रेंडर हुआ मेरा। मैं भी पीछे देख रहा था, आगे से आवाज आया मेरा हाँ डोर आगे से क्या है आवाज ये? आया, समझे? मुझे लगा कि वो लोग ठोकेंगे आके। मुझे 1 पॉइंट के लगा ठोके ये लोग। मैं ना DBS पे H1 पे क्लिक भी किया। हाँ राइट से चल। मैं भी ठोकने का लगा था, लोग खाते लैग हैं। हुआ ये फिर से लग हुई बाहर है कि इधर। हाँ राइट में कितने फाइट चल रहा है। बहुत गंदे स्क्वाड। चल आजा लेते हैं। और क्या पसंद हो रही? थोड़ा उसे लेते हैं, लेफ्ट वाले घर में देख डासिया लगा है। इन लोगों को लेते हैं, फाइट ले। ओपन में ही बंदे शायद। हाँ लेफ्ट में भी है, Watch राइट में भी out! है। फोड़ा उसने। Watch पेड़ पे एक। out! डेंजर अहेड। फोड़ा में भी है। कितने लोग हैं घर में। चले चले डालना है। रेड है पूरा रे, किधर डालना? नाइस। Watch चल out! इधर आओ इधर आओ।
हाथ में गन रखना, मैं नेट कर रहा हूँ। डाल डाल फोड़ा। और चला? डेड नहीं डेड। नहीं लेफ्ट में अब नहीं नहीं, लेफ्ट में फुट आ रहा है, एक फुट आया था। खत्म हो गया, खत्म हो देख गया। ले आजा। जाओ वही देख तेरे के घर के तुम दोनों पास क्लियर करके आ जाओ। खाली है। हाँ Danger मेन ahead. लिस्ट में। आवाज किसका आ रहा है? Danger मैं ahead. इधर इधर। अच्छा उधर है, आवाज आ रहा है। हाँ हाँ आवाज आ रहा है किसका तो, सोने का। एक एक मिनट में नेट करो, मैं राइट पे कर रहा हूँ। अभी आराम से फिनिश होगा फुकट, आराम से। साथ में चल चलता है। चलो चलो, साथ में आ जाओ। चल। तीनों है, 3 लोग हो तुम लोग। साउंड तो आ रहा था बे, किसका था? आजा। इसका तो साउंड एक आया स्क्वाड था बची है। अरे मिडिल फ्लोर चलना, मिडिल फ्लोर नहीं देखा अपन ना। नहीं इधर पे कोई। पीछे तो नहीं भाग गया। तो वो सो के कैसे भाग सकता है? थोड़ा लूट रहा है चेक। उन लोग पक्का आया था क्या आवाज? हाँ आया तो सोने था। का आवाज आ रहा था, मैं डीबीएस ले रहा हूँ। Awesome. हाँ है ना, ले लिए, एक टीम ने ले ली। इधर थी एक पेटी में। हाँ, इसने ले लिया। चला कुठे मिळाले? ह्याच्यामध्ये फोटोज आहेत आपले सर्व, खूप फोटोज आहेत आपले. तू पण असणार याच्यात, तुझे मम्मी पप्पांचे वगैरे पण आहेत. गाड़ी में चल निकलता है। चलो निकलते, रोड दूर है बहुत। दूंगा मुझे 0। किसने कुछ सुना नहीं ना। अरे जाए रेंडर हुआ ध्यान रखो, मैं बगीले रहा हूँ। बग्गी मुझे ले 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 डैमेज हो गया मेरे पूरे बग्गी। राइट से चलो, राइट से भटका से आगे से। चलो एक दो टीम मिलेगी वहाँ पे। तुझे अच्छा था कौन है? आता माहित नहीं करता कौन है। कल 5 के बाद खेलने वाले हैं तुम लोग? क्या कल 5 के बाद क्या है गणपति के बाद? हाँ गणपति है, विसर्जन है ना। देखते हैं, मैं शायद नहीं रहूँगा। मैं भी नहीं रहूँगा। हाँ तो नहीं खेलेंगे। अरे इवनिंग मेरे
बरं तुझ्या हत्या आहेत या ती बोललो ना आपल्याकडे सर्व यायचे जाओ भाई आईपीएल वाला आने कहाँ पर जाना है? ये भाई मेरे को लगा था बढ़िया चल मेरे को मेरा विराट मेरे का अरे यार की तरह बहुत पास में खड़े हैं। राइट मेरा क्या मेरा कोई नहीं रहेगा गाड़ी आज आगे मत जा तुम आजा सब लोग एक साथ ही रहो डैन और गिरा बंदे दिखे बस बस आगे देखते चल चल मिल जाएगा अरे डाउन ब्रिज है वो बहुत डाउन ब्रिज है लोग खेल रहे हैं। तो हो कोण सोमचे डॅड आहेत सर्व सुकड़े होते मेरा खाली ऊपर आ रहे ऊपर हाँ पहले वेयरहाउस पहले वेयरहाउस बाद में स्टार्ट करते हैं आगे बैक एंड से खेलते हैं एंड में आगे मारना अरे फिर अटक जाएंगे अगर हार्ड कवर नहीं रहेगा तो बीच में भी उतारना। आगे का आगे नहीं जाना है किधर ये परफेक्ट है कोपचा कंपाउंड देखो नीचे है गिरा सब चांगली दिसते बंदा शॉप गया तो सामने भाई बंदा। अपने को इजी चिकन है Marked a location. ये 3-2-1 है कहाँ पे मारूं मैं? भाग रहे हैं किधर है गाड़ी पे ही है जल्दी बोल नॉक दे सकता मैं नॉक दे रहे हो तो गाड़ी पे बैठा है एक गाड़ी पे बैठा है एक क्या बोल रहे हो गाड़ी के पीछे गाड़ी के पीछे परफेक्ट हाँ, अरे अभी भी पीछे। मार सकता मैं मारूं मैं Location marked. मार मार मिल रहा है तो मार जैसे फायर चालू किया वैसे हटाया साला उधर का कोई ना ये यूएस लेफ्ट पे भी बंदा एक था मेरे को दिखा था बैग देख रहा पीछे देख लो रे ए अपने। बैग से गाड़ी हाँ वही Danger ahead. वो राइट वाले आएंगे नहीं राइट वाले सिर्फ किल के पीछे वाले आ सकते हैं Watch क्या out! कुछ उड़ा रहा है देख फेंके कॉकरोच मी तर कॉकरोच बघून मारतो सीधा आता अरे। कॉकरोच इसको हेल्थ चाहिए मेरे पे 7 पड़े क्या मेरे को दे फर्स्ट एड ना देख मेरे को ले लेना सभी ले ले हिल बटन कर लेना चले अपन सेंटर है जोन के हिल बैटल क्या करेंगे ये Watch smoke out! पे बहुत Watch ये out! देख इन लोग का नहीं तो सैंडविच होने वाला है थोड़ी देर में रुक Watch out! Danger ahead. बंदे Watch out! नॉक वो दोनों अपने आगे ही है Danger उधर ahead. बंदा है क्या आ सकते हैं उधर चल ना चल अभी लेते अभी अभी तेरे गाड़ी में है ना रुक ये देखिए शॉप वाला कंपाउंड अपने को चाहिए Watch इसी out! करके, ये क्या है वही है राइट खेलो फटाफट चलो टॉप वाले पे रहेंगे बंदे है थोड़ा आगे मूव करो बस मूव करो आगे एक लॉन्ग नीचे डाल खेल के ले सबके लो सबके पहले ग्रीच है कोई खेलता है हाँ टॉप वाले को मारते हैं यार से वो शॉप पे बंदा भाग रहा है Watch out! ठीक है एक कितने बंदे हैं जरा देखो 4 है रे पूरे वही है राइट वाले पूरा spread है। ऊपर है एक अपने लॉन्ग ना ये रीच वो गाड़ी का आवाज दे दो पूरा एक काम करो थोड़ा पीछे होल्ड करो गाइस थोड़ा पीछे होल्ड करो अब दोनों इधर ही लेते हैं लास्ट में लेते हैं इधर ही लेते हैं बाद में कुछ करेंगे बैक एंड Marked a इधर ये location. मार रहे किसी को इनका भी जोड़ नहीं है तुम लोग के निचले कंपाउंड में तुम लोग के बंदे आएंगे ध्यान रखो गाइस हाँ राइट में नीचे कंपाउंड से देख
वो पोजी जरा सब इधर से आएंगे बंदे, आप रुक जाते हैं। हाँ पूरा ब्लैक क्लियर करके आएंगे। डेंजर पीछे अहेड, एक चलो ना इधर। है दो जन अपने डेंजर अहेड, बोलते कितने हो रहे सामने। Watch out! का दे दो कि मैंने टायर फोड़ दिया ये इधर से ये देख ये देख, एक स्नाइपर की इधर, एक स्नाइपर चढ़ा है। Marked a ये देख, स्नाइपर में location. एक जना है। तुम लोग पीछे देख लो, तुम दोनों पीछे देख रहे हो ना, पीछे ही देखो सिर्फ। डेंजर इधर अहेड, फाइट हुई, इधर फाइट हुई, इधर फाइट हुई। ये स्नाइपर वाला नॉक मिल गया ना। डेंजर हो अहेड, सकता है उसको। ये स्नाइपर वाला नॉक ट्राई करो गाइस। पीछे देखो तुम लोग। हाँ मैं देखता, तुम पीछे देखो, पीछे देखो। और जो इधर Watch है ना, out! ये नॉक हुआ ना, तो ये लोग एक जन पीछे रेव करने जाएगा ना, तो अपन स्लैम देते हैं, 4 जन 2 जन को ले लेंगे चढ़ के। और उन लोग बाहर रहेंगे ना, तब तक इन लोग भी ले लेंगे। अरे उसको दो हेड लगे हुए टावर वाले को। देखा सिंगल से सिंगल हुआ था। बे वापस हटो। हेल्थ मार उनका लिया उसका रहेगा। हेलमेट गया रहेगा, हेलमेट गया रहेगा। मार अभी एक दो हेड गिरेगा। लेफ्ट से ओपन से मारेंगे, देखना एक बार। हाँ वो गया ओपन का, मारना पड़ेगा। राइट में नहीं जा सकते अपन जोन गाइस। राइट में फाइट चालू है बे गंदी। डेंजर इधर से अहेड, रोटेशन जा रहे। इधर जोन ले लेंगे ना। स्टार्टिंग में जोन, हाँ लेट ही लेना पड़ेगा। लेट लेंगे, अभी लेट फायदा लेते हैं, नहीं है। लेट लेंगे। पीछे से पड़ेगी। यहाँ पे ये पीवा ये लेफ्ट वाले ओपन आ रहे हैं। बग्गी बचे तेरी डेंजर अहेड, इधर ओपन है इधर। ओपन में उधर से ही चढ़ता है। ज़्यादा आगे नहीं। Watch out! 70 रुपए पे बंदा है। 1 HP डेंजर अहेड, पेड़ पे आया। Watch out! 37 गाड़ी सेकंड बैठा। तक चढ़ रहे ना। आगे आगे से बंदे जा रहे हैं, देख Watch out! वहाँ पे रुके। डेंजर अहेड, दूर दूर फिर ले लिया। एक और एक नॉक। Marked a location. Awesome. एक Location और है marked. इधर, पेड़ पे। खेलना आराम से ये खेल। तो वो रैप देने जाएगा। 10 सेकंड है। आ जाओ तुम लोग, आओ दोनों। मेरे पे नेट सारे गाइस निकल इधर तुम। से। नेट गया क्या? आ रहा है, Awesome. इधर जा रहे हैं। नंबर। कोई गाड़ी से उतरना मत फाड़ देगा। गाड़ी को मत रहना। तुम लोग पीछे से ध्यान रखो, किधर बंदे दिख रहे हैं क्या, देखो नहीं पीछे से ओपन से आ रहे पीछे हैं। पीछे यूएमपी एक पीछे सब यूएमपी प्रेशर आ आ रहा रहा है। ओपन से आएगा देख। ऊपर बंदे ऊपर ऊपर बंदे ज्यादा मत घुमाओ, उधर ध्यान रखो। ये Watch गाड़ी पे, ये out. गाड़ी पे। दो नहीं इधर ही। मर गया रे वो। अरे एक ही तो लेफ्ट साइड लेते हैं, लेफ्ट लेते हैं। आराम से तुम ऊपर ही Watch out! अरे मेरा नेट गया, अरे मेरा नेट गया। कोई नहीं, पीछे पीछे ऊपर रहो। हो जाऊंगा। डेंजर अहेड, इधर open। कवर लगेगा। ऊपर लेते हैं राइट। चल राइट वालों को लेते हैं गाइस। हाँ मार इधर ही होना। मेरे पे 4 नेट Thank है you. और एक नेट है। मुझे अकेला बचा लिया। चल चल गाड़ी में चलते। पार चल डाल। गाड़ी में लेके लेके डाल, लेफ्ट से लेके डाल। नहीं नहीं मैं वो चल बॉबी, चल Nice. चल चल पुश कर, घुमा घुमा गाड़ी में। मेरे सामने और दो नॉक आखिरी रहेगा। लास्ट अंदर है। बैठा रहेगा देख। नीचे इस पे देख। Awesome. नाइस ऑल्ट। नहीं, जोन है मेरे पे इधर अच्छा वाला। स्मोक नेट उठा उसका। मेरे आगे कौन है से आगे? बंदे आ रहे, मेरे आगे से बंदे आ रहे। स्मोक पे खेलो गाइस। इधर डीप लेफ्ट पे से मेरे लेफ्ट पास से थोड़ा। खेल सकते इधर हो। ले आ डी पे, इधर डी पे ऊपर से गाड़ी आ रही है। सामने।
नाइस कौन सा वो लो, वाले लो। को ही दिए क्या हाँ कूप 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 Awesome. नेट छोड़ो दो छोड़ो छोड़ो कहाँ पे है पार्थ यहाँ पे चल नौ चल एक ही पाँच। जन अकेले लोग चल चल। आ रहा ये बगी के पे 2 जन है 3 जन है एक ही बाकी है चलो आजा 3 है 3 2 रह गए ऊपर ही हाँ एक रहेगा एक लास्ट है बजट नाइस खत्म, ऑलरेडी खत्म, वाला Awesome. Awesome. लेफ्ट वाले का मेरे को किल नहीं है वो एक आखिरी है आ रहा हूँ बोलो है बे यार वो मत करना ग्रेस दे खत्म कर नाइस रे कहाँ क्या घुमा खत्म रहेगा किया है रे कितना रन और कितना रन और के